क्या आप जानते हैं कि बिल्लियां इंसानों के लिए एक अनोखी भाषा विकसित करती हैं? वे म्याऊं करने का व्यवहार अक्सर केवल इंसानों के साथ संवाद के लिए अपनाती हैं। हर बिल्ली अपने मालिक के साथ बातचीत के लिए विशिष्ट म्याऊं और ध्वनियां बनाती है। इसके अलावा बिल्लियां अपने कानों को 180 डिग्री तक घुमा सकती हैं। उनके प्रत्येक कान में 32 मांसपेशियां होती हैं, जिससे उन्हें सुनने की एक अद्भुत क्षमता मिलती है। रोचकता की बात यह है कि बिल्लियां सिर्फ अपने पैरों के माध्यम से पसीना निकालती हैं। और क्या आप जानते हैं कि बिल्लियों के समूह का नाम क्लाउडर होता है? इतना ही नहीं, बिल्लियां 100 से अधिक विभिन्न ध्वनियां बना सकती हैं, जिससे वे अपनी भावनाएं व्यक्त कर सकती हैं। यही कारण है कि बिल्लियां वास्तव में बहुत संवादात्मक प्राणी हैं।